दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज जो है, जम्मू की खूबसूरत वादियों में बसा ये चेनाब ब्रिज बड़े शान से खड़ा है। नदी से 309 मीटर की ऊंचाई पर ये तो एफिल टावर से भी ऊंचा है। ये अद्भुत ब्रिज दूर दराज के इलाकों को जोड़ता है, लोगों को करीब लाता है और टूरिज्म को बढ़ावा देता है। इसे बड़ी ही सफाई और हुनर के साथ बनाया गया है। ये भारत की बढ़ती इंफ्रास्ट्रक्चर ताकत का जीता जागता सबूत है। जरा सोचो, दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे ब्रिज पर चारों तरफ दिलकश नजारों के साथ ट्रेन में सफर करना कमाल है ना? ऐसी ही और दिलचस्प कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।